हेलो गाइज, मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट में आप सबों का स्वागत है। आप देख सकते हैं मेरे पास एक स्टैंडर्ड का PVT 501 का एम्पलीफायर बनने के लिए आया था और इसमें प्रॉब्लम था कि आवाज़ फट फट के आ रहा था। ऐसा प्रॉब्लम ज़्यादातर ड्राइव बोल्ट ना बनने पर आता है। तो मैं जब इसको चेक किया पूरी तरह तो इसमें BT बोर्ड में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जो था शॉर्ट मिला। ये रेजिस्टेंस चेंज किया मैं और ये कोई पहले ही किसी टेक्नीशियन के पास गया था। इसमें अलग अलग नंबर का सब ट्रांजिस्टर ये सब लगाया हुआ था। आप देख सकते हैं मैं इसमें BC 547 का ट्रांजिस्टर लगाया हूँ और इधर में भी BC 547 लगा हुआ है और एक में यहाँ पे ये 15K का रेजिस्टेंस डाला और मेरा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो गया। सो गाइज, ऐसा फॉल्ट जो है बहुत परेशानी क्रिएट करता है, तो मैं ऐसा ही फॉल्ट का वीडियो अपने चैनल पर डालते रहता हूँ। ऐसा ही फॉल्ट के बारे में जानने के लिए आप मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब मैं आपको इसको एक बार चेक करके भी दिखा देता हूँ। सो गाइस, आप देख सकते हैं मेरे पास अभी ये क्या रिस्पांस मिल रहा है सामने आपका। देख सकते हो मेरे साथ ये अभी क्या हो रहा है। अभी मैं इसको पूरी तरह जो है चेक कर लिया और अब मैं इसको आपको बजा के दिखा रहा हूँ। तो गाइस, इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंचे।